एलईडी पैनल में सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है ये एलईडीज़ जो होती हैं इसके अंदर बैकलाइट्स, उसकी प्रॉब्लम ज़्यादा आती हैं। और मार्केट में पूरी स्ट्रिप मिलना बहुत ही नामुमकिन होता है। लेकिन मैं देखिए क्या करता हूँ, पुरानी जो एलईडी स्ट्रिप होती है उनमें से जो सही एलईडी होती हैं उनको कट कर लेता हूँ, और जो मुझे रिपेयर करनी होती है उसमें काट करके लगा देता हूँ। आप ही देखिए ये कितना